आज हमारी जो है वो फाइनल ईयर की फर्स्ट क्लास है। यू कैन सी द स्नो हियर। ये है हमारे हॉस्टल डिपार्टमेंट्स भी लगी थी, जो कि आपने मिनी व्लॉग में देखा होगा। क्योंकि आज फर्स्ट क्लास है तो ग्रुप में से कोई लोगों को जो है वो लोकेशन 3rd फ्लोर पे फिर भी नहीं मिले। वहाँ तो बहुत सारे बेड जैसे पड़े हैं, बंकर बेड। नहीं, तो अभी हम क्लास से निकल ही रहे थे तो हमारे ग्रुपमेट की जो है वो सिल्वर की रिंग खो गई है। सो हे गाइस, वेलकम टू द न्यू वीडियो ऑफ माय यूट्यूब चैनल। आई एम मोहम्मद तुम्बी फ्रॉम गुजरात, currently a final year student finally of ताशकंद मेडिकल एकेडमी उज़्बेकिस्तान। और आज हमारी जो है वो फाइनल ईयर की फर्स्ट क्लास है, जो कि है पॉलीक्लिनिक थेरेपी की। तो डिपार्टमेंट हॉस्टल से पास ही है, तकरीबन 5 से 7 मिनट वॉकिंग डिस्टेंस पे। तो आज क्लास जाने का मन तो नहीं था, बट यू हैव टू ऑलवेज प्रेजेंट इन द क्लास। तो थोड़ा फीवर और कफ जैसा लग रहा था, बट इट्स ओके। 3-4 घंटे क्लास चलेगी एंड आफ्टर दैट आई विल रेस्ट, क्योंकि आप देख रहे हो पीछे स्नो भी बहुत हो रही है और पैर भी बहुत स्लिप हो रहे हैं। यू कैन सी द स्नो हियर। ये है हमारे हॉस्टल डिपार्टमेंट्स और ये है क्लास का रास्ता। यहाँ से हमें थोड़ा चलना है और फिर स्लाइडली चलेंगे, तो in 4 to 5 minutes we will reach to the class. And as you can see, people are how much enjoying slow. They are skating in the snow, so it's a very good experience. It's first day of our class. तो यहाँ शायद हमारी ऑक्यूपेशनल डिजीज़ की क्लास भी लगी थी, जो कि आपने मिनी व्लॉग में देखा होगा। तो हम जो है वो यहीं चलेंगे आसपास एंड वी विल सी कि क्लास यहीं पे है या कोई और जगह है। In the most cases, we start from the statins. If it is if need, also we give the fibratus. And also, but today's we use very. But it's also effective. In the past, they used the nicotinamide, but now there is a statin first. After that, we add the azithromycin. क्योंकि आज फर्स्ट क्लास है तो ग्रुप में से कोई लोगों को जो है वो लोकेशन ढूंढने में काफ़ी डिफ़िकल्टी होती है। तो अभी हमारे भी जो है वो एक दोस्त नीचे ही, उसमें मुझे डिपार्टमेंट नहीं मिल रहा, तो मैंने टीचर से परमिशन ली है और उनको बोला है कि ये कुछ पिछले हमारी ऑक्यूपेशनल की क्लास थी वहीं पे और डायरेक्ट, तो विल वेट फॉर हिम। नहीं मिल रही थी लोकेशन, क्यों? यही तो थी ऑक्यूपेशनल वाली, तो इसी में तो आया था वहाँ पर 3rd फ्लोर पे। फिर भी नहीं मिले। वहाँ तो बहुत सारे बेड जैसे पड़े हैं, बंकर बेड। नहीं, आगे है ना रूम अपना। kg, height is 167 centimeter. There is a pain. तो अभी मैम ने कहा है कि जो 10 या 15 मिनट का जो है वो ब्रेक है, तो हम लोग जो है वो यहाँ पे दूसरे एक रूम में आए हैं। बट ये यहाँ पे जो है वो पहले एक हॉस्टल था, अभी यहाँ पे जो है वो नया डिपार्टमेंट बनाया जा रहा है। तो आप लोग देख सकते हो पीछे जो है वो बेड वगैरह भी लगे हुए हैं और ये सब हो के अभी क्लासेस में ये कन्वर्ट हो रहे हैं। यू कैन सी टेबल वेबल लगे हैं और क्लासेस की चेयर्स भी है। और ये है एटमॉस्फेयर, आज सनी वेदर भी है और स्नो भी है।
तो अभी हम क्लास से निकल ही रहे थे, तो हमारे ग्रुपमेट की जो है वो सिल्वर की रिंग खो गई है। तो अभी हम लोग जो है वो उसे ही ढूंढ रहे हैं। वो सारे ग्रुप वाले रिंग ढूंढने में लगे हैं। नहीं, फोटो वोटो नहीं आएगा, वीडियो पता नहीं चलेगा किसकी खोई है। लेकिन ये स्नो में सिल्वर की रिंग ढूंढना बहुत ही मुश्किल है। So now we will go back to our hostel. That's it for today's video. It was first class, so it was bit relaxed. और दूसरे जो ग्रुप वाले थे जो कि हमसे एक सेम आगे हैं, उनका कल इंटरमीडिएट है, तो मैम जो है उन्हें आज ज़्यादा प्रिपेयर करा रही थी। और कल हमें बोला 9 और 9:30 के आसपास हम लोग जो है वो आ जाएंगे। तो अभी ठंड बहुत है, आई कैंट शूट मच। दैट्स इट फॉर द वीडियो। अभी हम जाएंगे हॉस्टल तकरीबन 11-11:30 बजे। एट 12 और 12:30 विल हैव लंच एंड देन वी विल रीड। है तो पॉलीक्लिनिक थेरेपी सब्जेक्ट, बट इट्स रिलेटेड टू मेडिसिन ओनली। तो इंडियन करिकुलर के हिसाब से मेडिसिन पढ़नी पड़ेगी। और कल हमारा टॉपिक है न्यूमोनिया, और न्यूमोनिया के सारे टाइप्स। बट आज तब ये सही नहीं लग रही है। मे बी विल टेक मेडिसिन और फिर बाद में पढ़ाई स्टार्ट होगी। सो गाइस दैट्स इट। जाते जाते फिर हमारे दोस्त को जो है वो अपार्टमेंट में जो रहते हैं उन्हें हर बिल जो है वो पेनेट से ही पे होते हैं। आपको पता नहीं स्क्रीन में दिख रहा होगा या नहीं। गैस बिल हो, चाहे इलेक्ट्रिक बिल हो, चाहे कोई भी बिल हो, वो जो है वो टेलीफोन बिल्स भी A to Z सारे बिल जो है वो इससे पे हो जाते हैं। तो अभी हमने डॉलर चेंज करवाया है और अब इनके पास जो है वो अंधा पैसा आ गया है। अब हम पेमेंट करेंगे एंड वी विल एंड आवर व्लॉग।